दोस्तों खांसी का के लिए आप ब्रिलिंगटस दवाई ले सकते हैं क्या? जो कफ सिरप आती है, ये कफ सिरप में संपूर्ण जानकारी जैसे कि इसमें क्या होता है, कैसे काम करती है, कौन से साइड इफेक्ट है, कौन सी बातों को ध्यान रखना चाहिए, क्या कंफ्यूजन होता है, क्या वास्तव में इसको ले सकते हैं क्या, ये कौन कौन सी इसमें दवाइयां होती है जो आपके लिए हार्मफुल हो सकती है क्या, या ये काम करने लायक है क्या, वास्तव में ये दवाई काम करती है क्या खांसी के बारे में। दोस्तों इसके लिए आपको संपूर्ण जानकारी के लिए आपको वीडियो देखना पड़ेगा। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है, जाके संपूर्ण जानकारी ले, स्वस्थ रहे, हेल्दी रहे।